हेलो गाइज जय जगन्नाथ मु सत्यजित माझी अपन नुआ वीडियो नहीं गई गोटे नुआ अंदाज रे आम पाक गोटे सीआरटी टीवी रिपेयर होगा आसला तार ऑडियो प्रॉब्लम थिला प्लस विजुअल प्रॉब्लम थिला वीडियो भी आसु नथिला वीडियो डार्कनेस पूरा डाउन थिला ताको हमें रिपेयर करछु आ गोटे ऑडियो रो गोटे फॉल्ट आसला जे कि ऑडियोटा जेतिक लेवल रो अछि धीरे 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 कमी कमी गोटे पूरा लो लेवल पळे आछि तापर कोन होछि ना किछ समय परे मनु ऑडियो जाउछि मनु ऑडियो आछि तो सेटा हम सॉल्यूशन आपको आज देखि वीडियो रे चलो वीडियो स्टार्ट करबा। ये हो जे हमर लोकल ब्रांड रो सर्किट सीआरटी टीवी रो किटटा आर ऑडियो सेक्शन देखे दउछ अपन को एठी आर ऑडियो सेक्शन ता आइजी ए ऑडियो सेक्शन रे 2003 रो आइस लगी एठी गोटे देखंतु लोकेशन 614 ये जो लोकेशन अछि 613 ये दीटा लोकेशन रजिस्टर कोन होची बर्न नहीं जाउची साउंड धीरे धीरे पळै जाउची पुनी धीरे धीरे मन मन आसुची तो ए जगह रे कोन करिवे आपण एठी दुई प्रकार कैपेसिटर अछि आपण देखि दियंतु 470 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट रो आ गोटे 470 सॉरी 100 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट रो ए कैपेसिटर गुडा को बोलछे अपन देखि रखन लोकेशन भी मन रखंतु एते कोन होची पछपट को जिबारी स्पीड रो देखंतु मु पॉइंट टू पॉइंट कहबे चाहूची एबे देखंतु एठी कोन होची हमरो एटा जो ऑडियो आइस लागी जेठी एटी दीटा वोल्टेज बायसिंग होची गोटे एटी देखंतु एटी दीटा वोल्टेज हमर सप्लाई आसला एटू 12 वोल्ट सप्लाई एठी करनुची तो एथरे कोन होची जो एई जो पिन देखुनु मन मार्क करंतु एई पिनटा हला एई पिन रे कोन होची जो एठी लागि छै हमर 220 ओम रो रेजिस्टर 220 ओम रेजिस्टर एठी 3.3 ओम रेजिस्टर लागि एदिटा बारंबार बर्न होतबो देखिबा को मापी देबे एदिटा कोडा ओपन थिबो कि हाई वैल्यू हेतो कि लो वैल्यू हेतो किछि भी ओडा हेतो शॉर्टिंग हेतो जा भी आको अपन एट अ टाइम चेंज करंतु प्लस ये गोटे कैपेसिटर अच्छी 100 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट आपको भी चेंज करूँ कहीं ये गोटे स्मॉल वोल्टेज आवश्यक अच्छी आपको ऑसिलेशन ऑसिलेशन कहीं हुए ना ऑडियो फ्रिक्वेंसी जो आसो यही पिन ऑडियो पिन देखो यही पिन ऑडियो ये ऑडियो जो आसूचे ये पिन एक नंबर पिन के ऑडियोटा फीड होची एक नंबर पिन ऑडियोटा ये एम्प्लीफिकेशन करियो ना काहे ना ये वन टाइप ऑफ ओपन सर्किट रे कोन जे दीटा रेफरेंस वोल्टेज रे ये ऑडियो फ्रीक्वेंसी जो अनुसार आसीओ ये दीटा को वोल्टेज टा वेरिएशन कले एम्प्लीफिकेशन होबो आर प्रोसीजर ही से अपन सदाल पे मार्क करिवे एठी देखिबे दुईटा जो वोल्टेज रहूची एठी वोल्टेज जोटा डेवलप होतियो तापर कमी जंतो काहे ना कैपेसिटर भी डैमेज थिबो ततबेले ये एठी गोटे वोल्टेज हमर आवश्यक रहूची ए सर्किट के ए आईसी के ऑन करिया पे सेटा बारंबार डिस्टर्बेंस हो ये रजिस्टर भी उड़ जाए सदा में आप कैपेसिटर प्लस हमें चेंज कर देखो देखो ये हाँ आ गोटे मार्क करिए ऑडियो मेन फिल्टरटा ये मेन फिल्टर जी कि 12 वोल्ट सप्लाई जो बस मेन फिल्टर एटा को एट ए टाइम आपको चेंज कर देबे ये रजिस्टर अच्छी आउ ये शुणु तो ये सब शॉर्टिंग हेले ए मेन तो मुख्यतः 2003 नंबर ए देखो आईसी नंबर देखि दउछ फोकस कर दउछ गोटे मिनट ए 2003 नंबर आईसी जो अछि टीडीए 2003 है ये आईसी भी डैमेज हो जाए तो आपको ये जिनटा को मैप देवे एटा भी चेंज कर देवे जदि फास्ट ये सब जिन करेंगे तब जब ऑडियो आसीगला तो ठीक अच्छे ना ये आईसी भी खराब हो जाए बारंबार तो यहाँ को भी चेंज कर देवे है यहाँ आमर कंप्लीट सॉल्यूशन ऑडियोटा ओके हो आपको रोचे धन्यवाद।